हेलो फ्रेंड्स, मैं आज रिव्यू करने वाला हूँ HP-45 स्टेपलर। कंगारू कंपनी का है। ये आप इसको हल्का सा प्रेस करके यहाँ से ऊपर उठा के खोल सकते हैं। यहाँ उसका पिन लगेगा। फिर वापस से इसको हल्का से प्रेस करके छोड़ दें। ये आपका 203 रुपये कॉस्ट आएगा। आप बेचने 203 रुपये बेचने का प्राइस है। ये आपको होलसेल में 168, वो 168 170 के आसपास पड़ जाएगा। इसका पिन 15 रुपये का पैकेट आएगा, जिसमें 1000 पीस रहेगा। और ये 30 पेज एक साथ स्टेपल कर सकते हैं हम।